मुंह दिखाई पर वीडियो को लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है। हेलो मित्रों, दिस इज गौरव ठाकुर एंड वेलकम बैक टू माय अनदर ब्लॉग। सो जय माता जी, लेट्स रॉक। तो कैसी है अपनी जीटी फैमिली? बढ़िया है ना दोस्तों, और बढ़िया ही रहना चाहिए। और अभी तो यार आप सबको पता है कि मैं डेली वीडियोस डाल रहा हूँ और मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि ये जो मैं डेली वीडियोस डाल रहा हूँ इसे मैं कंटिन्यू रखूँ। हाँ, अगर कुछ रीज़न से, कुछ काम की वजह से अगर मैं वीडियो नहीं डाल पाता हूँ तो थोड़ा सा एडजस्ट कर लेना, लेकिन मेरी 100% कोशिश रहेगी कि मैं डेली वीडियो डालूँ, क्योंकि मुझे पता है कि आप सबको डेली वीडियो देखना पसंद आता है, आपको मज़ा आता है। और कमेंट में आप मुझे बताते रहो कि आपको वीडियोस कैसे लग रहे हो, और अगर वीडियो से रिलेटेड या अगर आपके मन में कुछ भी सवाल है हमारे वीडियो के रिलेटेड या कुछ भी भाई, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताओ, ताकि मैं उस कमेंट्स को पढ़ के उसके रिलेटेड वीडियो बना सकूं। जैसे कि अभी मैंने आपको पता है कि एक वीडियो मैंने बनाया था कि भाई होम क्वारंटाइन के दौरान मेरा पूरा दिन मैं घर में क्या करता हूं, मतलब होम क्वारंटाइन के दौरान आपको पता होगा मैंने वीडियो डाल दिया है। तो नहीं देखा? अरे देख लेना भाई, देख लेना। नहीं देखा तो आई कार्ड में लिंक दे दूँगा, एक बार देख लेना ज़रूर कि भाई होम क्वारंटाइन के दौरान मैं सुबह से लेकर शाम तक भाई घर में क्या करता था, कौन कौन सी एक्टिविटीज़ करता था, तो वो वीडियो भी मैंने बना दिया। तो इसी तरीके से आप मुझे कुछ कमेंट में कुछ सजेस्ट कर सकते हैं वीडियो रिलेटेड कि भाई मैं कैसे वीडियोस बनाऊं, कि आपके मन में कोई सवाल है तो वो आप मुझे पूछ सकते हैं, तो मैं उसको लेकर वीडियोस बनाऊं। और कुछ ही दिनों में तो भाई मैं बूसा को लेकर गेड़ी लगाने भी जाने वाला हूं। सोच तो रहा हूं भाई कि बूसा को लेकर गेड़ी लगाऊं और गेड़ी लगाते आप बनाऊं बढ़िया सा व्लॉग आप लोगों के लिए, क्योंकि मुझे पता है कि यार आप लोगों ने काफ़ी दिनों से बूसा देखी भी नहीं है और बूसा का साउंड भी नहीं सुना है। यार बूसा से मुझे याद आया कि हमारे एक व्यूअर्स ने, हमारे एक सब्सक्राइबर्स ने मुझे कमेंट की थी कि हायाबुसा दिखाओ, तो क्या करें, दिखाए। लेकिन दिखाने से पहले आप वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर ये वीडियोस पहली बार देख रहे हैं तो यार प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, सारे दोस्तों में शेयर कर दीजिए। बढ़िया कमेंट ज़रूर करते रहना, आपके मन में कोई भी सवाल हो, वीडियो रिलेटेड को आपको सजेस्ट करना चाहते हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना। और इंस्टाग्राम पे फॉलो ज़रूर कर लेना, आईडी स्क्रीन पर शो हो रही है। और वैसे भी भाई अभी भी मुझे काफ़ी सारी मैसेजेस इंस्टाग्राम पर आ रहे हैं कि सर आपकी तबीयत कैसी है, अब आपकी मम्मी की तबीयत कैसी है। तो गाइस मेरी तबीयत अभी कम्प्लीटली, मतलब पूरी तरह भाई मैं नॉर्मल हूँ। हाँ, थोड़ी बहुत वीकनेस लगती है कभी कभार, अगर कुछ ज़्यादा काम कर लेते हैं तो वो थकान थोड़ी सी लग जाती है, क्योंकि तबीयत ठीक होने के बाद तुरंत आपको आपकी जो बॉडी में जो एनर्जी थी, वो जो पावर था, वो तुरंत ही आपको नहीं मिलेगा। तो थोड़ी वीकनेस तो लगेगी, लेकिन हाँ भाई मैं ठीक हूँ, अभी मुझे कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है, सब कुछ बढ़िया है। और मम्मी भी बिल्कुल ठीक है। और हमारे 14 दिन भी कम्प्लीटली, जो होम क्वारंटाइन के जो 14 दिन होते हैं वो भी भाई कम्प्लीटली पूरे हो चुके हैं। तो भाई अभी बिल्कुल पूरी तरह से मैं भी ठीक हूँ, मम्मी भी ठीक है, और मम्मी भी थोड़ा बहुत अभी काम करने लगी है। सॉरी, देखो भाई ये क्या है भाई, ये बार सामने आ रहा है। तो मम्मी भी थोड़ा बहुत काम करने लगी है और अच्छा है भाई, क्योंकि अभी तक तो भाई दीदी अकेले ही सब कुछ कर लेती थी। तो मैं भी ठीक हूँ, मम्मी भी ठीक है, सब सारे मेंबर्स घर में सब कुछ ठीक है। और ये सब ऊपर वाले की दुआ है, आप सबका प्यार है, आप सबका सपोर्ट है। तो थैंक यू सो मच यार, आप इतना सपोर्ट करते हो मुझे। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए, मुझे पता है कि आप सबको बूसा देखनी है और काफ़ी दिनों से आपने बूसा का साउंड भी नहीं सुना है। तो मुझे पता है आप सारे जितने भी भाई मेरे जीटी फैमिली है मेरी, वो वेट करती होती है, और वेट करना ही चाहिए, क्योंकि यार उसमें क्या है कि जो बूसा का साउंड है जब वो कानों पे पड़ता है ना यार, तो दिल खुश हो जाता है। मुझे तो भाई मतलब दिल को सुकून मिलता है। और मुझे पता है कि आप सब जब बूसा का साउंड सुनते हो तो आपको भी काफ़ी मज़ा आता है। और एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा कि जब भी ये अगर आप वीडियो देख रहे हैं, मैं व्लॉग बना रहा हूँ, अगर बूसा का साउंड आ रहा है तो आप हेडफोन यूज़ कीजिए, क्योंकि हेडफोन्स में जो उसका जो ग्रोलिंग साउंड है बूसा का, वो जो बूसा का साउंड की जो फीलिंग है ना, वो आपको हेडफोन में बहुत ही बढ़िया आएगी और आपको सुनने में भी काफ़ी मज़ा आएगा, बहुत मज़ा आएगा। इसीलिए एक बार आप ट्राई ज़रूर करना कि हेडफोन यूज़ कर लेना, ताकि आपको कम्प्लीटली जो बूसा का साउंड है वो पता चले। और बढ़िया से जो ग्रोलिंग जो साउंड है, जो उसकी जो कहते हैं ना उसमें बेस मिलता है, तो वो बेस इफेक्ट भी आपको हेडफोन में
ज़्यादा बेटर पता चलेगा और मज़ा भी आएगा। तो चलिए, ज़्यादा वक्त मैंने ले लिया है तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए नीचे चलते हैं, भूसा के कवर को हटाते हैं, भूसा भी दिखाते हैं और भूसा का साउंड भी आपको सुनाते हैं। वो कहते हैं ना, वेट एंड वॉच। तो चलिए चलते हैं नीचे और भूसा दिखाते हैं और साउंड सुनाते हैं। लेकिन लाइक, सब्सक्राइब और इंस्टा पे फॉलो, आईडी स्क्रीन पर शो रही। चलिए चलते हैं। तो गाइस, नीचे मैं आ चुका हूँ और यहाँ पीछे में अपनी हैंसी, अपनी भूसा। तो चलिए अब इसके कवर को हटाते हैं। लेकिन कवर को हटाने से पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि कवर के ऊपर कितनी मिट्टी चढ़ी हुई है। कि अगर इसके कवर को हम नहीं ढकते तो भाई भूसा की क्या हालत हो जाती, वो पूरी तरीके से गंदी हो जाती। तो चलिए दिखाते हैं, फिर कवर को निकालते हैं, फिर भूसा को वार्म अप करेंगे और वार्म अप करने के बाद सुनाएंगे बढ़िया सा साउंड। तो चलिए पहले आपको मैं दिखाता हूँ। तो गाइस, ये देखिए इसके कवर की हालत। वैसे आपको वीडियो में ज़्यादा कुछ पता नहीं चलेगा, लेकिन फिर भी मैं आपको दिखा देता हूँ। हम यहाँ पे देख सकते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखो इस तरीके से इस पर मिट्टी चढ़ी हुई है भाई, पूरे कवर पे मिट्टी चढ़ी हुई है। आपको पूरी दिखाते हैं। तो ये देखो हमारी हैंसी। तो चलिए अब इसके कवर को हटाते हैं और जल्दी से आपको भूसा दिखाते हैं और वार्म अप करके साउंड सुनते हैं। क्योंकि यार अब तो मुझसे भी इंतज़ार नहीं हो रहा है और मुझे पता है आपसे भी इंतज़ार नहीं हो रहा है। तो चलिए कवर। I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood, but then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off. तो चलिए अब बाइक को स्टार्ट करते हैं। तो आज तो हो गई हमारी हैंसी, हमारी भूसा की मुंह दिखाई। आपको पता है यार कि मुंह दिखाई करने पर भाई कुछ देना होता है, तो आप क्या दोगे? आपको कुछ नहीं देना, बस आपको इतना करना है, वीडियो को लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है। आज दिल को सुकून और मन को शांति मिली क्योंकि भूसा का साउंड सुना तो भाई बहुत ही बढ़िया लगा। आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना। और भाई
भूसा को ढकने का यही कारण होता है, यही फ़ायदा होता है कि भाई जब कभी भी आप कवर निकालते हो वो पूरी तरीके से चमक रही होती है बढ़िया से। क्योंकि जब भी मैं कवर ढकता हूँ ना तो भूसा को पहले क्लीन करता हूँ, उसके बाद ही कवर ढकता हूँ। ऐसा नहीं है कि भाई गेड़ी लगाई बाहर से घूम के आया हो तुरंत उसको ढक दे, क्योंकि उस पर मिट्टी चढ़ी हुई होती है, उस पर मिट्टी लगी हुई थी, तो उसकी वजह से कवर तुरंत ही नहीं लगाना चाहिए, उससे स्क्रैचेस पड़ सकते हैं। तो बाइक को इस तरीके से मेंटेन करता हूँ मैं। बाइक की केयर भाई मतलब बहुत ही करता हूँ। हाँ, अभी पल्सर 220 की भी हालत थोड़ी सी ख़राब है, क्योंकि वो बाहर ही रहती है, तो और यहाँ पे थोड़ा सा कंस्ट्रक्शन का काम भी चला है, उसी की वजह से भाई थोड़ी सी वो ज़्यादा ख़राब हो गई है। लेकिन जैसे ही सब कुछ खुल जाएगा मैं तुरंत ही पल्सर 220 को धुलवा लूँगा। और भूसा तो अपनी पूरी तरीके से क्लीन ही है, लेकिन भूसा तो बढ़िया चमक रही थी और बढ़िया लग रही थी। आपको कैसा लगा उसका साउंड और कैसी लगी अपनी भूसा अपनी हैंड से, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना। तो बहुत जल्द भूसा लेकर भाई गेड़ी लगा देंगे, क्योंकि भाई मैं तो यार बेकरार हूँ। वैसे मैंने बीच में भूसा लेकर गेड़ी लगा दी थी, लेकिन भाई व्लॉग बनाने के लिए बेकरार हूँ। तो चलिए करते आज का वीडियो यहीं पे क्लोज। लेकिन यार वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर लेना, सारे दोस्तों में शेयर कर लेना, बढ़िया बढ़िया कमेंट्स कर लेना, और प्लीज़ इंस्टाग्राम पे फॉलो ज़रूर कर लेना, और यार सब्सक्राइब करना मत भूलना। और कमेंट में ज़रूर से बताना आपको भूसा का साउंड और भूसा हमारी हैंसी आपको कैसी लगी। वीडियो रिलेटेड आप कुछ बात करना चाहते हैं, कुछ सजेस्ट करना चाहते हैं, कुछ अगर Q&A वीडियो हो तो वो भी मुझे आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना, तो मैं ज़रूर से आपके लिए वीडियो बना दूंगा। तो चलिए करते हैं आज का वीडियो यहीं पे क्लोज। मिलते हैं इसी तरह की बढ़िया सी वीडियो के साथ। सी यू, टाटा, बाय बाय। मिलते हैं नए वीडियो के साथ, बाय बाय।